देखिए अभी अभी एक सेट आया है मेरे पास, आईटेल कीपैड फ़ोन है जिसका चार्जिंग पिन डैमेज है, चार्ज नहीं ले रही है। तो इसको रिपेयर करेंगे। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि कैसा ये पिन चेंज होगी, इसका फुल प्रोसेस। और हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि आने वाले नेक्स्ट वीडियो आपको पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका प्रोसेस। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहले इसका पूरा बॉडी खोल लेंगे। तो इसका नट मैंने खोल के रख लिया हूँ ढीला, ताकि आपको टाइम वेस्ट ना हो। फिर भी तो इसके पूरे पार्ट्स को निकाल लेंगे। ये स्पीकर, इसको ध्यान से निकालेंगे ताकि कोई तार मेरा टूटे ना। स्पीकर और ये इसका मेरा चार्जिंग पिन डैमेज है तो उसको चेंज करेंगे। तो बढ़िया ढंग से कर सकते हैं इसको। कोई दिक्कत ना हो। ये मेरा प्रॉपर ढंग से लगा हुआ है। अब इसको पहले पेस्ट लगाएंगे ताकि पेस्ट का यूज करेंगे और फिर ब्लोअर का यूज करेंगे हम। हीट 300 के आसपास रखेंगे और ईयर भी वही 300 का रखेंगे और उसके हल्का हल्का हीट करेंगे ताकि मेरा और भी जो कंपोनेंट है वो मेरा ख़राब ना हो, इसका ख्याल ज़रूर रखेंगे। इसका हल्का हल्का हीट करते जाएंगे ताकि वह पेस्ट मेरा देखिए कितना आसानी से ये मेरा पिन जैक बाहर आ गया। अब थोड़ा सा इसमें हम पेस्ट का यूज करेंगे ताकि मेरा सोल्डिंग पेस्ट लेंगे। इससे मेरा प्रॉपर सभी कनेक्ट हो जाएंगे। सोल्डिंग वायर पेस्ट लगा दिए हैं। अब इसमें हम जैक को बैठाएंगे और हल्का हीट करेंगे ताकि मेरा जैक प्रॉपर बैठ सके। तो इसी तरह का वीडियो आपको देखने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि और भी आने वाले नेक्स्ट पार्ट में और भी तरह का वीडियो मिलता रहे। आप कोशिश करेंगे कि और इससे बेटर आप लोगों के लिए इंफॉर्मेशन लाएं। इसको हल्का पहले हीट ज़रूर कर लें। सोल्डिंग मेरा पेस्ट जब हो जाए तो इसको हम बैठा देंगे और ईयर थोड़ा ज़्यादा हो लग रही है तो इसे थोड़ा सा कम कर लें। किनारे से हिट मारेंगे ताकि नीचे मेरा प्रॉपर बैठ जाए। चलिए ये मेरा प्रॉपर बैठ गया कनेक्टर बढ़िया से। और थोड़ा सा हल्का
से हम इसमें सोल्डिंग वायर से, आयरन से सभी को कर देंगे ताकि मेरा जो भी कनेक्शन छूटा हुआ हो वो पूरा बैठ जाए, प्रॉपर कनेक्ट हो जाए। मेरा सभी प्रॉपर कनेक्ट हो गए हैं। अब एक बार चेक कर लेते हैं पहले ये चार्ज मेरा ले रहा है या नहीं। उसके बाद देखेंगे कि अब मेरा चार्जर पिन सही बैठा है या नहीं, इसे चेक कर लेंगे पहले और बैटरी कनेक्ट करेंगे। देखिए प्रॉपर मेरा वीडियो पिन बैठ गया है और बहुत ही बेहतरीन ढंग से, ज़्यादा एफर्ट का ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। चलिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और इसी तरह का हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और भी प्रॉपर ढंग से आपको जो भी जानकारी चाहिए होगी मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। अब इसको हम सेट करके कस्टमर को हैंड ओवर करेंगे।